आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। आज मैं आपको एक बहुत ही खास और बहुत ज़रूरी रेमेडी बताने वाली हूँ, घरेलू उपाय बताने वाली हूँ आपको। अगर किसी को कुकर खांसी है या फिर बहुत ही पुरानी खांसी है तो उसे ठीक करने के लिए। अक्सर बच्चों मैंने देखा है कि कुकर खांसी हो जाती है जो बहुत दिनों तक ठीक नहीं होती है और बहुत दुख पाते हैं, बहुत परेशान होते हैं वो इससे। तो उसके लिए एक बहुत ही साधारण उपाय है। हमें फिटकरी को लेना है। फिटकरी को लेकर तवे पर हल्का सा भून लें। हल्का सा उसे तवे पर गरम करके आंच भूनकर हमें उसको महीन चूर्ण, पतला सा उसका चूर्ण बना लेना है। फिटकरी का चूरा बना लें उसका। फिर आपको लगभग 3 रत्ती आपको बराबर संभाग आपको चीनी लेकर मिलाना है उसमें। और आपको सुबह एक डोज लेनी है, दोपहर में एक डोज और शाम में एक डोज लेनी है। 3 रत्ती से ज़्यादा आप फिटकरी ना लें। तो ये बहुत ही साधारण उपाय था कुकर खांसी को ठीक करने का। आशा करती हूँ आपको इस उपाय पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें और मेरी जो अन्य रेमेडी हैं, अन्य उपचार हैं, उन्हें जानने के लिए मुझसे जुड़े रहें। तब तक के लिए आपसे विदा लेना चाहूँगी। धन्यवाद।